السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی حبیب مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. معزز علماء کرام، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، اور قابل احترام اسلامی ماؤں اور بہنوں اور عزیز بچوں، آج بتاریخ 2 فروری 1424، 2 فروری سن 2024 عیسوی کے اس عظیم الشان اجتماع میں جس موضوع پر آپ حضرات کی خدمت میں گفتگو کی سعادت حاصل کرنے جا رہا ہوں، وہ موضوع ہے معرفت الہی، اللہ کی معرفت. اللہ کون ہے؟ اللہ کے صفات کیا ہیں؟ اللہ کے حقوق کیا ہیں؟ اللہ ہونے کے لیے یا اللہ کو ہم اللہ کیوں مانتے ہیں؟ یہ اور اس کے متعلقات بہت ساری جو چیزیں ہیں، ہمارا اس کے کا کردار کیا ہونا چاہیے، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی خدمت میں رکھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. عزیزان گرامی، اس سے پہلے کہ میں اپنے گفتگو کا آغاز کروں اور اپنے موضوع کی وضاحت کروں، انتہائی ناسباسی ہوگی اگر اس مجلس کے منعقد کرنے والے اور مجھنا چیز کو سرزمین پونا پر دعوت دینے والے ہمارے برادر گرامی قدر مولانا ندیم اختر صاحب حفظہ اللہ اور ان کے رفقائے کار، ان کے متعاونین نے، میں ان کا مشکور ممنون ہوں جن کی دعوت پر یہاں پر حاضری کی سعادت حاصل ہو رہی ہے، اور اپنے مسلمان بھائیوں سے، شہر پونا کے اہالیان پونا کے نوجوانوں سے، دوستوں سے، بھائیوں اور بہنوں سے ملاقات کا شرف حاصل ہو رہا ہے. یہ میرے لیے بڑی سعادت ہے. میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ دعوت دی. اللہ تعالیٰ اس مجلس کے منعقد کرنے میں، اس اجتماع کے منعقد کرنے میں دامِ درمِ قدمِ سخنے جن احباب نے بھی تعاون کیا ہے، مدد کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی زندگیوں میں خیر و برکت نازل فرمائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے، ہمارے علماء اور دعات کی حفاظت فرمائے، اور اللہ عز و جل ہم سب کو قرآن و سنت کے اوپر چلنے والا اور اس کی طرف لوگوں کو دعوت دینے والا بنائے. آمین یا رب العالمین. آپ سب حضرات اس حقیقت کو جانتے ہیں، اللہ عز و جل کی معرفت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پہچان، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں علم حاصل کرنا، جانکاری لینا،
ये हर इंसान के लिए फर्ज है, जरूरी है, वाजिब है, हर इंसान के लिए। कोई भी दुनिया का इंसान इससे बरी नहीं है, चाहे वो अपने आप को मुसलमान कहे या न कहे। बहैसियत इंसान उसके लिए जरूरी है कि वो अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत, अल्लाह रब्बुल इज्जत की पहचान, अल्लाह तबारक व तआला का इल्म हासिल करे। मैं इसे एक छोटी सी मिसाल के जरिए आप हजरात की खिदमत में रखना चाह रहा हूं। जिस तरह से आप कहेंगे ऐसा क्यों, क्या जरूरी है कि हर आदमी अल्लाह के बारे में जानकारी हासिल करे, इसलिए जरूरी है और ऐसा क्यों है। जिस तरह जिस्म की कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं, कुछ जरूरतें हैं, कुछ हाजतें हैं, बगैर उन हाजतों के नाकारा है, बेकार है, परेशान है, कमजोर है, और जिस्म बगैर उन हाजतों और जरूरतों के मुकम्मल होने के किसी लायक नहीं। जिस्म वाला उसके बगैर कुछ नहीं कर सकता है। मिसाल के तौर एक भूख, जिस्म को भूख लगती है, इंसान भूखा होता है, और इंसान ही भूखा नहीं होता बल्कि हर जानदार, दुनिया के अंदर जितनी भी जानदार चीजें, सबको भूख लगती है और सबको प्यास भी लगती है, चाहे वो मुसलमान हो चाहे वो नॉन मुस्लिम, किसी भी तबके का, चाहे वो इंसान हो चाहे वो हैवान हो, चाहे वो शेर हो चाहे वो मक्खी हो चाहे वो मच्छर हो, चाहे दिन भर में एक दफा पानी पीता हो चाहे 10 दफा पीता, कोई भी जानवर चाहे 40 दिन के बाद पीता हो या 40 दिन के अंदर पीता हो, अलमुहिम इस जिस्म की एक रिक्वायरमेंट है, एक जरूरत है कि उसे भूख लगती है, और जब तक उसकी भूख को मिटा ना दिया जाए, जब तक वो अपने भूख को खत्म न कर ले, जब तक अपनी प्यास को वो मिटा न ले, जब तक उसे अमन और सुकून मिल सकता, मुतमईन नहीं होता। अजीजाने मोहतरम, ये वो नुक्ता है, ये वो हकीकत है जो आपको आफाकी बना सकता है, आपकी सोच को, एक मुसलमान की फिक्र को। इस हकीकत के इल्म होने के बाद एक इंसान पूरी दुनिया के अंदर अल्लाह उसके रसूल की बात इंतहाई शरोबस्त और इंतहाई दिल की कुशादगी और फिक्र की उसतों के साथ कर सकता है, अल्फाज के साथ, जिस्म के साथ, हर एतबार से दुनिया के सामने अल्लाह का पैगाम रख सकता है, अगर उसे इस बात का इदराक हो जाए, शऊर हो जाए, उसे आगही हो जाए, उसे इल्म हो जाए जो मैं दे रहा हूं। और यही वो शऊर है, यही वो इल्म है जो आपको जान बताने के लिए इस मौजू को मुंतखब किया गया है, ताकि आप में, हम में, मर्द हो या औरत, हर एक शख्स अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ दावत देने वाला, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ लोगों को बुलाने वाला बन जाए। इस प्रोग्राम का, इस उन्वान का, इस मौजू का मेरा हदफ, मेरा टारगेट, मेरा मौजू यही है, ताकि आपके दिमागों में आपके जहन बन जाएं, आप पूरी दुनिया की आंखों में आंखें डालकर बुलने वाले बन जाएं, आप पूरी दुनिया के पैगंबर बन जाएं, आप पूरी दुनिया को अल्लाह उसके रसूल का पैगाम पहुंचाने वाला बन जाएं। यह मकसद है आज की इस तकरीर का। अल्लाह ताला हमें अपने मकसद को पूरा करने की और इसे मुकम्मल तरीके से, अच्छी तरह से शरह करने की, तशरीह करने की, वजाहत करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह हमें समझने की भी तौफीक अता फरमाए। अर्ज मैं ये कर रहा था कि भूख को मिटाना ये बहुत जरूरी है। इंसान को अगर भूख लगती है, और लगती है, हर एक को लगती है, ये कोई नहीं कह सकता कि भूख हमको नहीं लगती, उसको मिटाने की ये फितरी चीज है। ये क्या है, ये तवज्जो मेरी तरफ, ये क्या है, ये फितरी चीज है, इसी को कहते हैं फितरत। फितरत है प्यास लगना, फितरत है भूख लगना, फितरत है। कोई माई का लाल नहीं कह सकता कि मैं खाना नहीं खाता हूं, मैं पानी नहीं पीता हूं। हर इंसान, हर जानवर, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके दिल के अंदर ये बात रखी है, उसके अंदर ये चीज मौजूद है, उसके उसके इजराक में, उसके इल्म में ये बात मौजूद है, ये फितरत है। इस फितरत को पूरा करना इंतहाई जरूरी है। अगर कोई बंदा इस फितरत को पूरी नहीं कर पाता, या उसे वो फितरत की तकमील अच्छी तरीके से नहीं हो पाती, फिर भी वो कहीं ना कहीं से वो अपने भूख मिटाने की जिद्दोजहद करता है, भले उसे चोरी करना पड़े, भले उसे डकैती करना पड़े, भले उसे किसी को कत्ल करना पड़े, भले उसे किसी की जेब काटनी पड़े, भले उसको
छीनना पड़े किसी से खाने को, बहरहाल वो तकमील करता है। अगर चोरी से, डकैती से भी, मार से भी, कत्ल से भी, खून से भी, या आसानी से अगर उसे वो ग़िज़ा मैसर नहीं आती, भूख लगी है, तो अल्लाह की कसम हमने और आपने उसे सड़कों के दायरे कोनों में कचरों के पास भी खड़े होकर पत्तल पत्ते खानों के पत्ते चाटते हुए देखे हैं अपनी भूख मिटाने के लिए। हकीकत है कि नहीं हकीकत है? यहां तक कि अगर कहर सारी पड़ जाए तो आदमी पेशाब तक पीने पर मजबूर हो जाता है ताकि अपनी जान बचा सके। ये फितरत है इंसान की। तो मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों और भाइयों, अगर आपने किसी को अच्छा खाना मुहैया नहीं किया, अगर अच्छी खुराक नहीं दी, तो यकीनन वो गलत खुराक खाने पर मजबूर होगा, यकीनन वो कचरे खाने के ऊपर मजबूर होगा, गंदा पानी पीने पर मजबूर होगा, लेकिन उसे उसको अपनी जरूरत पूरी करने की जरूरत है। वो जरूरत पूरी करने के लिए अगर उसे वो चीज हासिल नहीं होती तो वो बगैर ये सोचे हुए कि इससे मेरी तबीयत खराब होगी या मेरी सेहत डाउन होगी या मैं मर सकता हूं या मैं हॉस्पिटलाइज हो सकता हूं, बगैर ये सब सोचे हुए सबसे पहले तो वो चाहेगा कि पहले मेरी भूख मिट जाए, मेरी प्यास मिट जाए। बिल्कुल अजीजान मोहतरम, बगैर किसी मिसाल के, जब ये बात आप अच्छी तरह से समझ चुके हैं, यही हाल दिल का भी है, यही हाल रूह का भी है। अल्लाह ही ने पेट भी बनाए हैं, अल्लाह ने रूह भी बनाए हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इस रूह को एक जरूरत का मुहताज बनाया है। ये रूह जो है ये मुतमईन नहीं होती, ये रूह किसी की नहीं हो, ये ऊपर से आती है, ये किसी ने अपने हाथों से डाल करके नहीं बनाई है। यह तो बेवकूफ बनाने वाली बात है कि आप प्राण प्रतिष्ठा करें, यह इंतहाई अहमकाना बात है, यह इंतहाई बच्चों से भी बदतर बात है। कोई बंदा किसी मूर्ति के अंदर, किसी पत्थर के अंदर प्राण डाल सकता? ये भारत ही के लोगों का चमत्कार हो सकता है, गोबर और मूत पीने वाले और खाने वालों ही का चमत्कार हो सकता है। वरना कायनात में, दुनिया में, आज तक जब से ये कायनात बनी है, ना कोई ऐसा पैदा हुआ ना पैदा होगा कि किसी पत्थर के अंदर मूर्ति डाले। आदमी अपने माँ को जिंदा ही नहीं कर पा रहा है, अपने अपने बाप को जिंदा ही नहीं कर पा रहा है, अपने फौजियों को जिंदा ही नहीं कर पा रहा है, अपने चहेतों को प्राण डाल ही नहीं पा रहा है। वो बेजान पत्थरों में प्राण डालने की हिमाकत करे, और आप जैसे भारतीय उसके ऊपर यकीन करें, यह आप ही लोगों का कमाल हो सकता है, या आप ही लोगों का ज्ञान हो सकता है, या भारतीय लोगों ही का इल्म हो सकता है। दुनिया में तो सारे के सारे बेइल्म है बेचारे, वो चार बोले बेइल्म ही हैं। तो अर्ज करने का मतलब यह है, प्राण प्रतिष्ठा का मतलब यही होता है कि मूर्ति के अंदर जान डालना। अभी तक वो बेघर थे, वो टाटों के अंदर थे, अब ठाट के अंदर आ गए रामलला जी। हाँ, और आजकल जहां कहीं भी इनके भगवानों की कहीं तलाश और जुस्तजू भी होती है, पता नहीं कहां से भाग भाग के मस्जिदों में घुसे हुए बैठे हुए हैं। जहां देखो मस्जिद के अंदर उपस्थित हैं, जहां देखो मस्जिद के अंदर। अभी एक मस्जिद तोड़ करके उन्होंने किसी तरह से अपने भगवान को बिठाया, जो बेघर थे, जो कुछ भी नहीं जानते थे, सब कुछ बेघर न खुद आ सके, उनको लाया गया और ला करके उनको बिठाया गया। अब वो देखिए ज्ञान बापी के अंदर भी पता नहीं कहां से अब वहां भी पूजे पाठ शुरू हो गए। तो ये पता नहीं क्यों समझ में नहीं आ रही ये बात, और शायद कोई इस पर्दा, इस राग से भी पर्दा उठाए कि ये भगवान भाग भाग के मस्जिदों में क्या कर रहे हैं, और वो भी मस्जिदों के टॉयलेटों में, हमामों में बैठे हुए हैं, वजूखानों से बाहर निकल रहे हैं। अस्तग़फिरुल्लाह, यह हंसने की बात नहीं है, यह हमारी सबसे बड़ी बुजदिली और मुसलमानों की कमजोरी की बात है। मुसलमानों ने अपने उस फरीजे को अदा नहीं किया, उस ग़िज़ा को मुहैया नहीं किया, जिस ग़िज़ा के जरिए से एक इंसान आफाकी हो सकता है, एक इंसान को अल्लाह की मारिफत हो सकती है, एक अल्लाह को पहचान सकता है। कल क़यामत के दिन, याद रखो मुसलमानों, तुम देवबंदी हो, तुम बरेलवी हो, तुम ईसाई, तुम जो है यहूदी हो, तुम जो है शिया हो, कि तुम राजनी हो, कि तुम अपने आप को अहले हदीस, तुम अपने आप को हनफी, शाफी, मालिकी जो भी कहने हो, कह लो दुनिया के अंदर और बाद लो फिरके, लेकिन रब की नजरों में अल्लाह के बंदे हो। अल्लाह ने तुम्हारी जिम्मेदारी दी है कि तुम खड़े होकर के ऐसे लोग जो मरीज हैं, ना आशना हैं, जिनको मारिफत नहीं, जिनको इल्म नहीं, जिनको ज्ञान नहीं अपने पैदा करने वाले का, जिनको इल्म नहीं कि उनको किसने पैदा किया है, जिनको पता नहीं कि उनको आंखें और उनको हाथ पैर देने वाला कौन है,
जिन्हें पता नहीं कि जमीन और आसमान का बनाने वाला कौन है, जिन्हें पता नहीं ये हवाएं, ये फजाएं, ये पहाड़ियां, ये धारियां, ये नदी, ये नाले किसने अता फरमाए हैं, जिन्हें पता नहीं कि माँ और बाप देने वाला कौन है, जिन्हें पता नहीं आंखों के अंदर बीराई, कानों के अंदर सबात और जुबानों के अंदर लुत्फ अता करने वाला कौन है, जिन्हें पता नहीं कि नाक के अंदर सूखने की ताकत और कुव्वत बख्शने वाला कौन है। यह तुम मुसलमानों की जिम्मेदारी थी, हम मुसलमानों की जिम्मेदारी थी कि हम उन बेचारों तक पहुंचते, उनके दरवाजों पर दस्तक देते, उनके दिलों को ठटोलते, हम उन्हें अल्लाह का पैगाम पहुंचाते और उन्हें बताते कि तुम्हारा खालिक कौन है, तुम्हारा मालिक कौन है, वो कौन है जो जो वो कौन है जो जो अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दा, कौन है जो करवट बदलते हुए मरीज की कराह को सुनकर उसे शिफा याबी अता फरमाता है, कौन है जो आसमान से बारिश को नाजिल फरमाता है, वो कौन है जो जमीन के अंदर दबाए हुए मट्टी के नीचे दानों को कोपले अता फरमाता है और मट्टी को फाड़ कर वो नन्ना मुन्ना पौधा अब आंखें खोलता है और मट्टी के ऊपर तरावत दरख्त बनता है। ये हमारी तुम्हारी जिम्मेदारी थी, लेकिन हमने इससे कोताही की। कयामत के दिन खड़ा होकर के तुम्हें जवाब देना पड़ेगा। उस वक्त न तुम्हारा मुफ्ती काम आएगा, न तुम्हारा मौलवी काम आएगा, न तुम्हारा इमामी इमामा काम आएगा, न तुम्हारी ये डेढ़ इंच की मस्जिदें जो तफरके बाजियों ने तुमने इस जहन्नम को भरने के लिए अल्लाह के बंदों को बांटा है, याद रखो ये कोई काम नहीं आएगा। अल्लाह पूछेगा हमने तुझे इस्लाम की दौलत अता फरमाई थी, हमने तुझे अल्लाह अपनी मारिफत अता की थी, तूने कहां तक मेरे बंदों तक सही दीन पहुंचाया, सही गजा पहुंचाई, उनके रूह की गजा कहां तक पहुंचाई, तो क्या जवाब दोगे? तो हाय हाय पुकारो या गौसे आजम अल मदद, पुकारो या शेख अब्दुल कादिर जिलानी, बल्कि झोली मेरी मोहम्मद पुकारोगे, वहां वहां जूते पड़ेंगे, जूते नहीं घसीट कर मुंह के बल जहन्नमों में ढकेलने जाओगे। याद रखो इस हकीकत से कभी इनकार नहीं कोई कर सकता है, इसको समझने की जरूरत है। मैं अर्ज यह कर रहा था, आज हमने अपने इस फरीजे से कोताही बरती तो आज हम कहां से कहां पहुंचा दिए गए। हमारे मुल्क के वासियों को, भारत के एक एक लोगों को, मर्दों को, औरतों को प्यास लगी हुई थी, अच्छे पानी की प्यास थी, उनकी रूह प्यासी थी, उनकी रूह भूखी थी, उनको एक ईश्वर, एक परमात्मा, एक अल्लाह की आगही देना थी, मारिफत देना थी, पहचान देना थी। हम उसमें भी नाकारे रहे, हम उसमें भी बेकार रहे, हम उसमें भी बर्बाद रहे, हम उसमें भी उन तक न पहुंच सके। तो उनको क्या हुआ, उन बेचारों को? उन बेचारों ने हर चलते फिरते, हर कंकर के अंदर शंकर और हर पत्थर के अंदर उन्हें अपने भगवान, अपने आत्मा की शांति के लिए, अपने रूह को गिज़ा पहुंचाने के लिए, अपने रूह के इस पूजे और पाठ और इबादतों, बंदगी और सर झुकाने की इस भूख, सर झुकाने की बंदगी की ये जो भूख है, इस भूख को मिटाने के लिए उन्होंने पत्थरों के ऊपर अपने सर झुका दिए, उन्होंने समंदरों के सामने अपने सर झुका दिए, जिसे भी फायदेमंद देखा उसी के चरणों में उन्होंने अपने सरों को डाल दिया। तुमने उन्हें अपने अल्लाह का डर न सिखाया। वो किसी शायर ने कहा था, किसी ने शाखे गुल लाकर करीबे आशियां रख दी, किसी ने शाखे गुल लाकर करीबे आशियां रख दी, तो मैंने शौके गुल बोसी में कांटों पर जबा रख दी, तो मैंने शौके गुल बोसी में कांटों पर जबा रख दी। उनका आत्मा की आत्मा भटक रही थी, उनकी आत्मा को शांति चाहिए था, बिरादरान वतन को एक अल्लाह की तलाश थी, एक रब अपने पैदा करने वाले की, अपने सृष्टिकर्ता की पहचान नहीं थी उनको बेचारों को। उनको जुस्तजू थी कि कोई मिले जिसके चरणों में मैं दरखास्त कर सकूं, जिसे पूज सकूं, जिसके सामने अपने दुख दर्द को बयान कर सकूं। लेकिन हाय मुसलमानों, हाय मुसलमानों, हाय मुसलमानों, तुम बहुत कम सजा पा रहे हो, कहीं ऐसा ना हो इस जुर्म की पादाश में अल्लाह तुम्हें ऊपर कहर नाजिल फरमा दे और अल्लाह तुम्हें इस रूए जमीन से मिटा दे। न तुम्हारी नमाजें, न तुम्हारे रोजे, न तुम्हारे हज, न तुम्हारे जगह, तुमने इस मैदान को छोड़ा, तुमने 140 करोड़ भारत की धरती पर उपस्थित और लो इंसानों के इस भीड़ को तुमने अपने मालिक का, अपने खालिक का पैगाम और उनकी मार्फत का तुम दिला सके। अफसोस का मकाम है, डूब मरे हम जाके कहीं मुंह छुपाएं, रोएं, गिड़गिड़ाएं, अल्लाह से माफी मांगे। तुमने दरगाह, मजार, शद्दे दिखाए, अलम दिखाए, चबूतरे दिखाए, 12 रबीउल अव्वल के झंडे लहरा लहरा कर
तुमने आज गली कूचों में उन्हें भी मजबूर किया झंडे बंडे लगाने पर। यह तुम्हारी कम्युनिटियों की यही ये तुम्हारी कम्युनिटियों के सम्राट हैं, ये तुम्हारी इन्हीं बदअकीदगियों के ये नजारे हैं जो तुम देख रहे। याद रखो, कांटा बोओगे तो कांटे तुम काटोगे नहीं, कांटा बोओगे तो कांटों पे चलना पड़ेगा। जी जनाब अली, जो बोओगे वही काटोगे। तुमने नफरतें बोई हैं, तुमने अदावतें बोई हैं, तुमने रब से अदावत ली, तुमने रब का तारुफ न करवाया, तुमने अजमेरी हजमेरी का तारुफ करवाया, तुमने दरगाहों मजारों के तारुफ करवाए, तुमने उनकी चौखटों के ऊपर चादरें चढ़वाई। जनाब, प्राइम मिनिस्टर से लेकर के रंडी तबायक तक हीरो हीरोइनों के चमकते हुए जिस्मों के साथ वहां गागर और फूल चढ़ाने जाते हैं। वो मस्जिदों की चौखट पर एक रुपए का चंदा देने के लिए वो बोलो नहीं आते हैं। ये किसने करवाया? ये इसी नाम बनाम नाम नहज मुसलमान ने करवाया है। अपने आप को इस्लाम की तरफ मंसूब करने वाला ये क्या कहें हम इसे, हम क्या नाम दे कुछ समझ नहीं आ रही। अजीजाने मोहतरम, होश के नाखून लेना पड़ेगा। रब की मारिफत, अल्लाह की मारिफत जो सबसे बुनियादी चीज थी, जो रूह की गजा थी, तुमने इन्हें रूह की गजा मुहैया न की तो बेचारे ईट पत्थर पूजने लगे। कहीं ना कहीं तो उनको अपने आस्था का सर झुकाना ही था, कहीं ना कहीं तो उन्हें किसी को अपना माबूद मानना ही था, कहीं ना कहीं तो उन्हें किसी को खुदा मानना ही था। क्योंकि ये आत्मा थी, ये भूख थी, ये रूह थी, जिसे जुस्तजू थी, तलाश थी। जिस तरह भूख जब सही पानी से न मिले और मिटाना पड़ती है किसी भी तरह से, ऐसे ही रूह की प्यास जब भटकी है तो लोगों को न जाने कहां कहां लेके गई है। आज जरूरत इस बात की है कि हम खुद अपने अल्लाह की मार्फत हासिल करें और उन तक, अपने लोगों तक अल्लाह से तौबा करें, रोएं, गिड़गिड़ाएं, माफी मांगें, अपने पैसे, अपने खजाने, अपनी दौलतें, अपनी तवानाइयां, अपनी कुवतें, अपना इल्म, अपनी सरगर्मियां, अपने तमाम मर्दों औरतों बच्चों की ताकतों को अल्लाह की पहचान और अल्लाह की मार्फत और अल्लाह का इल्म और इस इल्म को लोगों तक पहुंचाने के लिए हम कुर्बान करने का अज़्म करें, हौसला करें और ये अहद करें कि इंशाअल्लाह तबारक तआला हम इस दुनिया के रहरो हैं, हम इस दुनिया के रहबर हैं, हम इस दुनिया के कायद हैं, हम इस दुनिया को मंजिल तक पहुंचाने वाले, अल्लाह तक पहुंचाने वाले हैं। हम इस दुनिया के सीनों को उनकी शिर्क और कुफ्र की तारीकियों से निकाल कर वहां तौहीद और सुन्नत के चिराग जलाने वाले हैं। हम हैं, हम हैं और हमारे अलावा कोई नहीं है। यह हमें बताना पड़ेगा, हमको इसकी तरफ इसके लिए अहद करना पड़ेगा और अल्लाह तबारक तआला से रुजू होने की जरूरत है। तो सबसे पहली चीज इसीलिए आप कहेंगे कि ये तो बात बिल्कुल सही, परफेक्ट है, इसमें कोई शक नहीं। जिस तरह भूख के लिए जरूरी है खाना चाहिए, पानी चाहिए, जिस्म तभी तवाना होगा, ऐसे ही रूह को तवाना बनाने के लिए, दुनिया को एनर्जी में सर्फ करने के लिए, दुनिया की इन मेहनतों को जो आज हो रही है इसको सही रुख देने के लिए जरूरी है कि हम इनकी रूहों को सही तौर पर कुरान सुन अल्लाह की मार्फत से आसना करें, उनको बताएं हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामि कैफ यशा। सुनो, तुम्हारा रब कौन है? तुम्हारा रब कौन है? वो वही है जो तुम्हारी शक्लों सूरतों को तुम्हारे माँ के पेट में बनाता है जैसे चाहता है। माँ के पेट एक डाई मशीन की तरह है, माँ का पेट एक डाई मशीन की तरह है। जिस तरह एक डाई मशीन होती है उसके अंदर एक प्लास्टिक अगर बाल्टी बनाना चाह रहे हैं, कप बनाना चाह रहे हैं, उस डाई मशीन में जो मेटेरियल डाला जा रहा है उसी तरह से वो डाई मशीन वो मेटेरियल निकालती है। गिलास अगर एक साइज का है और एक साइज की मशीन आपने फिट की है डाई, तो उसी साइज की एक नहीं, हजारों नहीं, लाखों लाखों गिलासेस आप उसी साइज के उसी कलर के निकलते जाएंगे। उसमें जर्रा बराबर भी कहीं फर्क बोलो नहीं आएगा। क्यों? वो ऑटोमेटिक है, वो ऑटोमेटिक चल रही है। लेकिन है रब्बे ज़िल जलाल की इस अजमत पर और उसकी इस कुदरत पर कुर्बान जाओ, लोगों को बतलाओ कि माँ का पेट है, माँ के पेट में बाप की तरफ से पुष्ट से एक पानी का कतरा माँ की पेट में जाता है। ये डाई मशीन है जो अंदर फिट है, उसमें से 9 महीने के बाद एक हसीन और खूबसूरत सा बच्चा माँ के पेट से बाहर निकलता है, एक इंसान से इंसान निकलता है, एक इंसान से बोलो एक इंसान से इंसान निकलता है, कामिल इंसान निकलता है, मुकम्मल बनकर। माँ नहीं बनाती, बाप नहीं बनाते, खानदान के लोग नहीं बनाते।
कैफा यशा, वो जैसे चाहता है माँ के रहम मादर में जिसकी चाहता है जैसी शक्ल सूरत बनाता है। लेकिन कुर्बान का इस दाई पर बाप एक है माँ एक है, 10 बच्चे पैदा होते हैं, लेकिन मेरे अजीजों जरा बताओ क्या उन 10 भाइयों बहनों की शक्लें और सूरतें एक होती हैं? हरगिज नहीं। कोई जजियाल पे जा रहा है, कोई ननिहाल पे जा रहा है, कोई भाई पे जा रहा है, कोई चचे पे जा रहा है, कोई नानी पे जा रहा है, मुख्तलिफ शक्लें हैं, मुख्तलिफ दाई मशीन एक है, मैटेरियल एक बाप का है, लेकिन 9 महीने के बाद जो औलाद निकल रही है उसका मिजाज अलग है, उसकी तबीयत अलग है, उसकी सोच अलग है। कोई लूला पैदा हो रहा है, कोई एक आंख का अंधा पैदा हो रहा है, कोई अपाहिज पैदा हो रहा है, कोई काला है, कोई गोरा है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, एक ही मशीन। इसका मतलब यह है ये मशीन तो जरूर है लेकिन अंदर काम करने वाला ऑटोमेटिक नहीं है, बल्कि काम करने वाला कौन है? जिसने कुरान में फरमाया हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामी कैफ यशा, वो अल्लाह है जो माँ के रहम में माँ के पेट में तुम्हारी शक्ल सूरतों को बनाता है जैसे चाहता है। वो है अल्लाह, वो है अल्लाह। या अय्युहन्नासु उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम। कौन है माबूद? ये पत्थर माबूद हो सकते हैं? ये पेड़ माबूद हो सकते हैं? तुम जिसके अंदर प्राण डालने की दावे कर रहे हो, जहालत की आखिरी हदों पर बैठे हुए हो, हद हो गई तुम्हारी जहालत की। इतने बड़े गबावत और हिमाकत की तो उम्मीद न थी। आज दुनिया हंस रही है, दुनिया हमारी हिमाकतों पर हंस रही है कि हमने कैसा क्या किया हुआ है। बहरहाल आज प्राण डालने की बात कर रही, प्राण कौन डालता है? प्राण डालने वाला बड़ा होता है या जिसमें प्राण डाली जाती है वो चीज बड़ी होती है? मुझे बताओ जरा, बोलो भारत के लोगों बताओ, जो प्राण डाले वो बड़ा या जिसमें प्राण डाली जाती है वो बड़ा? तो हो गए ऑटोमेटिक हमारे प्रधानमंत्री भगवान पूरे भारत के। यही हर इंसान की, इसी चीज ने फिरौन को पैदा किया है, इसी ज़हनियत ने नमरूद को पैदा किया, यही ज़हनियत थी पिछले खुदाओं की, पिछले बादशाहों और हुक्मरानों की। अल्लाह ने उन्हें मिटा दिया, इब्राहिम से नहीं मिटाया। चाहता तो इब्राहिम इशारा करते अल्लाह उन्हें हिलाको बर्बाद कर सकता था, लेकिन ऐसे नापाक खूनों से अल्लाह अपने मोतबर और अपने पाकीजा बंदों के हाथों को रंगीन नहीं करता है, बल्कि एक खतीर से मच्छर के जरिए से अल्लाह ने उसके खोपड़े को बर्बाद कर दिया और हिलाको बर्बाद हुआ। ऐसे ही कोई मच्छर आएगा, ऐसे ही कोई रब का फरिश्ता आएगा, ऐसे ही कोई रब की फौज आएगी। तिलका जुनूदु रब्बिका ला यअलमुहा इल्ला हू। जर्रे जर्रे अल्लाह की फौज है, जर्रे जर्रे अल्लाह रब्बुल इज्जत के मुताबिक है। अल्लाह जिस चीज को चाहे इशारा कर दे, एक चूंकि भी अल्लाहु अकबर इंसान के जीना हराम कर दे। अल्लाह की कसम, एक सेकंड के लिए आप इस मस्जिद के इस छत के ऊपर बैठ नहीं सकते अगर चारों तरफ से चूटियों का हमला हो जाए। चूटियों को जबकि आप रगड़ सकते हो, लेकिन आप भाग भाग करके यहां से नीचे पहुंचोगे, है हकीकत की नहीं है? तो अल्लाह के ऊपर भरोसा करो। लेकिन अल्लाह की ये नुसरतें, अल्लाह की ये मदद, अबाबील का ये लश्कर हर एक के लिए नहीं आने वाला। तुम्हें अबाबील का लश्कर लाने के लिए वो ईमान पैदा करना पड़ेगा, अल्लाह की वो मारिफत पैदा करना पड़ेगी, अल्लाह की वो पहचान पैदा करना पड़ेगी, जो काफिर होने के बावजूद भी अब्दुल मुत्तलिब के सीने में, अब्दुल मुत्तलिब की रूह के अंदर पैवस्त था वो अकीदा कि जब अब्रहा वहां से यमन से हाथियों की फौज लेके निकला खाने काबा को ढाने के लिए, तो अब्दुल मुत्तलिब के ऊंटों को सबसे पहले कब्जा कर लिया। सरदारे कुरैश थे, लोगों को खबर हुई, उसको भी खबर हुई कि ये तो अब्दुल मुत्तलिब के ऊंट हैं। कहा अब्दुल मुत्तलिब को बुलाओ, वो अपने ऊंटों की तलाश में लगा हुआ है। लोगों ने कहा अब्रहा ने तुम्हारे ऊंटों को अपने तुम्हारे ऊंटों को कब्जे में कर लिया है। अब्दुल मुत्तलिब अब्रहा जो काबा को मिटाने के लिए आया था, ढाने के लिए आया था, बड़े बड़े जयाले काबा के मुहाफिजीन जो थे उस वक्त के, छोड़ छाड़ के खाने काबा चारों तरफ के पहाड़ों पर जाके चुपचाप बैठ गए थे अपनी जान बचाने के लिए। अब्दुल मुत्तलिब ढूंढते ढूंढते अब्रहा के पास पहुंचे, कहने लगे मेरे ऊंट हमारे हवाले कर दो। वो बादशाह हंसने लगा, उसने कहा अपने ऊंटों की तुम्हें बड़ी फिक्र है, मैं खाने काबा ढाने आया हूं, अल्लाह का घर ढाने आया हूं, उसको बचाने की तुमको फिक्र नहीं है? अब्दुल मुत्तलिब ने कहा मैं ऊंटों का मालिक हूं, मैं ऊंटों का मालिक हूं, ऊंट हमारे हैं, तो जो जिसका मालिक है उसको फिक्र है, मैं अपने ऊंटों की फिक्र लेके तुम्हारे पास आया हूं क्योंकि मैं मालिक हूं, मैं उनको बचाऊंगा।
खाने काबा जिसका घर है, जो उसका मालिक है, वो खुद अपने घर की हिफाजत कर देगा। अल्लाह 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 अल्लाह, ये अकीदा था, ये मिजाज था, ये जोश था। ऐसे खंजर जैसे जोश न थे कि अपने घर को, हमामों को, टॉयलेटों को छोड़कर अल्लाह के घरों को ढाने पे लगे हुए हैं। ऐसे बदनसीब कुफार आपने कभी दुनिया में न देखे होंगे, जो आज भारत के इस दौर के अंदर देखना नसीब हो रहे हैं। अल्लाह का कहर आएगा इंशाअल्लाह तबारक ताला, अल्लाह का कहर आएगा। लेकिन उस कहर को लाने वाले तुम्हें बनना पड़ेगा, तुम्हारे दिलों के अंदर खुद अल्लाह की मार्फत होना पड़ेगी, तुम्हारे हमारे दिलों में अल्लाह की हकीकी पहचान आना पड़ेगी। आज हम अल्लाह की मार्फत, हम कलमा पढ़ने के बावजूद भी हमें हासिल नहीं, ना हमारे मर्दों को, ना हमारी औरतों को, ना हमारे मुल्लानों को, ना हमारे इन शिकम परवर बदकमाश और नाम नहाद मौलवियों को, जो अमामे और पगड़ बांध कर हिंदुस्तान में अल्लाह के दर को छोड़ाकर गैरुल्लाह की चौखटों पे ले जाके सजदे करवा रहे हैं, औलाद मांगने के लिए, शिफा मांगने के लिए तावीज, गंडे, पलीते, झाड़ फूक, ये वो शदा शद्दे अलम चबूतरे ताजिए, और जब देखो जब जश्न के नाम पर उल्लू बना रहे हैं। कब तक तुम अपनी आंखों को बंद रखोगे? कब तक तुम इस तरह से गलाजतों में सिस्कियां लेते रहोगे? शिर्क और कुफर के मुसलमानों, कब तक ला इलाहा इल्लल्लाह का मजाक उड़ाते रहोगे? कब तक मुनाफिकतों का ये नंगा नाच नाचते रहोगे? कब तक जुबान से कहोगे इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन? और कब तक ये अकीदा रखोगे कि कब्र में गौसे आजम आके हमको बचा लेंगे, हमें बेटा देने वाले ख्वाजा साहब हैं, हमें औलाद देने वाले फलाने बाबा हैं, हमें दरगाहों पर यह मिल जाएगा? कब तक ये अकीदा रखोगे कि अल्लाह हय्युल्ला यमूत है, लेकिन हमारे बाबे भी हय्युल्ला यमूत हैं, हमारे नबी भी हय्युल्ला यमूत हैं, हम नबी से जो चाहेंगे ले लेंगे? कब तक? अरे जला दो इन किताबों को, जला दो इन अफकार को, तौबा करो इन सोचों से, अल्लाह को पहचानो कि अल्लाह कौन है, अल्लाह कौन है। अल्लाह तो काफिरों को आवाज देता है, पूरी दुनिया को आवाज देता है, या अय्युहन नास, या अय्युहन नास अबुदु रब्बकुमुल्लज़ी खलकक़ुम, ऐ दुनिया के लोगों इबादत करो अपने उस मालिक की, अपने उस पैदा करने वाले की जिसने तुमको भी पैदा किया और तुम्हारे बड़ों को भी, दादाओं परदादाओं को तुमने पैदा किया। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम एक बेहतरीन इंसान बन सको, साधारण मनुष्य बन सको। अल्लाहु अकबर, यहां से एक नुक्ते का और पता चलता है, एक नुक्ते की और बात समझ में आती है। और याद रखो, यह कुरान का पहला हुक्म है, पूरे 30 पारों में सबसे पहला हुक्म अल्लाह ने नमाज का नहीं दिया, रोजे का नहीं दिया, हज का नहीं दिया, जकात का नहीं दिया। लोग कहते हैं कि मौलाना बेनमाजी लोग हैं, इनको नमाज पढ़ने की बात करो, रोजा नहीं रखते उनकी बात करो, हज करने की। हमने कहा, जहां जिसकी जब जरूरत होती है उसकी बात की जाती है। कैंसर के मरीज को कैंसर का इंजेक्शन लगाओ, वहां खमीरा गाओ, जुबान ना पीस पीस के खिलाओ, और उनको बादाम और पिस्ते पीस पीस के खिलाओगे तो वो कैंसर की बीमारी दूर हो जाएगी? बोलो, हाउस के अंदर अगर कुएं के अंदर अगर कुत्ता मरा पड़ा हो, अब मेहनत करके पूरा पानी निकाल दो ताकि पाक हो जाए, और कुत्ता वहीं छोड़ दो तो बोलो, और फिर नया पानी डालो, नहीं आबे जमजम डाल दो उसमें, लाला के कर्कों के कर्क, बताओ वो पानी पाक हो सकता? बोलो हाँ, नहीं पाक होगा। तो उल्टे काम ना करो, पहले कुत्ते को निकालो। आज ये कुत्ता हमारे दिलों में शिर्क का बैठा हुआ है, कुफर का बैठा हुआ है, बदअकीदगी के हम शिकार हैं। अल्लाह ताला के ताल्लुक से रसूल की तो बात बड़ी दूर रही, हम अल्लाह के तौहीद में घोटाला किए बैठे हैं, हमें अल्लाह की मारिफत ही नहीं। तो सबसे पहले अगर हौस का पानी पाक करना है तो कुत्ते को निकालो, और फिर वो पानी निकालो, फिर नया पानी डालो, तब जाके हौस पाक व साफ होगा। बिल्कुल इसी तरह से है, तुम नमाज पढ़ लो, रोजा रख लो दिन भर, बिल्कुल ऐसे ही है। अगर तुमने शिर्क से तौबा ना करी तो याद रखो, तुम्हारी मिसाल वैसे ही है जैसे रात भर तुमने पानी निकाले, खौस के निकाले निकाले निकाले, सुबह तक तुमने पानी खाली कर दिया और नया पानी भी डाल दिया, लेकिन कुत्ता वहीं का वहीं है। तो जैसे वो पानी पाक नहीं हो सकता, ऐसे तुम्हारी ये नमाजें भी किसी काम के लायक हो सकती? जब तक शिर्क से तौबा नहीं करोगे, तुम जाओ खाने काबा की जारूब कशी करो, जाओ नबी कायनात के जमीन की मट्टियां चाटो, जाओ वहां के खाक को अपने आंखों का सुरमा बनाओ, मर जाओ वहीं, फिर भी अबू जहल और अबू लहब जैसा तुम्हारा हश्र होगा अगर ईमान और तौहीद के ऊपर नहीं मरे तो। याद,
तौहीद और सुन्नत से अगर दिल खाली हैं, अगर शिर्क जैसी गलाजत मौजूद रहेगी, तो याद रखो ना कोई तस्वीर काम आएगी, ना कोई मुसल्ला काम आएगा, ना कोई हनफी शाफी काम आएगा, ना कोई मालिकी कादरी चिश्ती, ना कोई आयत ना बैत, ना कोई दरगाह, ना कोई मजार, ना कोई मस्जिद, ना कोई मक्का, ना कोई मदीना, कुछ काम नहीं आएगा अगर शिर्क की गलाजतें रहेंगी। शिर्क पता ये चला, और ना तुम शरीफ हो सकते हो, पता क्या चला, अल्लाह फरमाता लअल्लकुम तत्तकून, लअल्लकुम तत्तकून, तुम अल्लाह की इबादत करोगे, परहेजगार हो जाओगे, मुत्तकी हो जाओगे, अल्लाह की मारिफत तुम्हें हासिल हो जाएगी। क्योंकि जो बंदा अपने रब की मारिफत हासिल कर लेता है, वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता है। अल्लाह की जात हो, या अल्लाह के सिफात हो, या अल्लाह के प्यारे प्यारे नाम हो, या अल्लाह की इबादत व बंदगी हो, छोटी से छोटी इबादत या बड़ी से बड़ी इबादत हो, अल्लाह के साथ शरीक नहीं करता। अरे जो औरत अपने शौहर के हक और हकूक को जान जाती है, जो शौहर अपने शौहर, जो बीवी अपने शौहर को अपने दिल का मजाजी खुदा समझ लेती है, जो बीवी अपने शौहर की इज्जत करती हो, जो बीवी अपने शौहर की खिदमत करती हो, जो बीवी अपने शौहर से अंधक मोहब्बत करती हो, भला वो उसके बिस्तरे पर किसी गैर मर्द को एंट्री दे सकती है? बोलो, किसी गैर मर्द को अपने बिस्तरे पर बिठा सकती है, या उससे शेक हैंड कर सकती है, या अपने जिस्म को किसी गैर मर्द से, गैर महरम से छुआ सकती है? बोलो, अगर वो छुआती है, अगर वो बिस्तरे पे लाती है, अगर वो सुलाती है, तो ऐसी बीवी को बीवी कहने का हक हासिल है? वो बीवी होती है, भले वो कितनी खिदमतगार क्यों ना हो, भले वो कितनी हसीनो खुबरू क्यों ना हो, भले वो रातों को टांग दबाने वाली क्यों ना हो, भले वो बच्चों को सजा सवार के रखने वाली क्यों ना हो, भले वो शौहर के जूते अपने सरों के ऊपर रख करके चलने वाली ही क्यों ना हो, भले अपने आप को दिनों रात और शौहर की बात के लिए खड़ी रहने वाली क्यों ना हो, लेकिन अगर वो अपने बिस्तरे पर उसकी गैर मौजूदगी में गैर मर्द को सुलाती या बिठाती या उससे शेक हैंड करती है, मुझे मुझे बताओ वो उस औरत को बीवी कहलाने का हक हासिल है? तुम्हारी छोटी सी गैरत ने ये फैसला किया नहीं है, वो साधारण मनुष्य नहीं है, वो साधारण बीवी नहीं है। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया या अय्युहन नास अबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम, इबादत करो, बंदगी करो, गुलामी करो, सरों को झुकाओ, पूजा करो अपने उस मालिक को मौला की जो जिसने तुमको भी पैदा किया है और तुम्हारे पूर्वजों को भी, तुम्हारे बड़ों को भी पैदा किया है। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेजगार बन सको। साधारण बड़े सजदे करते हो, जरा सी तस्वीर देख ली, मुसल्ला देख लिया, दाढ़ी लंबी लंबी देख ली, नीली पीली चादर और उंगलियों में ये अंगूठी, ये अंगूठी, ये अंगूठी, ये अंगूठी, पांच पांच दस दस अंगूठियां, बहुत बड़े बाबा हैं। हाँ, इनसे बढ़ के तो कोई बाबा ही नहीं पैदा हुआ। ये सातों जमीनों को इशारों में पलट देते हैं, हैं? ये जो चाहें कर दें, क्या रहा तुम्हारा ईमान? अरे वो पत्थर में मूर्तियों में प्राण डालने का दावा करने वाला, तुम में उनमें क्या फर्क है? क्या फर्क रहा बोलो? तुम्हारी कोई कहे न कहे, कोई कहता है और कोई करता है, दोनों बराबर हैं। एक औरत अपने बिस्तरे पर गैर मर्द को सुलाती है, कुछ कहती नहीं है। एक औरत सुबह शाम अपने घर में पड़ोसी वाले का नाम ले लेकर के याद करती रहती है, भले वो सुलाए न सुलाए, सिर्फ नाम जपने पर आप उसे अपने घर में रहने के लिए तैयार हो सकते। तुमने क्या मजाक बनाया वो अल्लाह ताला को? अल्लाह खाना देने वाला अल्लाह, पैदा करने वाला अल्लाह, रोजी देने वाला अल्लाह, जर्रे जर्रे का मालिक अल्लाह, हय्युल्ला यमूत अल्लाह, अल्लाह जर्रे को आफ्ताब, आफ्ताब को जर्रा बनाने वाला, अंबिया उसके दरबार में घुटने टेक कर खड़े होने वाले, माफी मांगने वाले, इंतजार करने वाले नबी और रसूल, सिद्दीकीन, शोहदा, सालहीन, सहाबा रो रहे हैं रब की बारगाह में अल्लाह की अजमतों का एतराफ और इकरार कर रहे हैं। तुमने क्या समझा हुआ है अल्लाह तबारक व तआला को? क्या समझा हुआ तुमने अल्लाह ताला को? अल्लाह की अजमत ये है, और तुमने जैसे चाहा वैसे ही भी सबको अल्लम गल्लम सबको तुमने रब का मकाम और रब का दर्जा दे दिया। लोग कहते हैं हमने अल्लाह थोड़ी माना है, हम तो अल्लाह नहीं कहते ना उनको, अल्लाह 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 का बंदा ही कहते हैं, अल्लाह के बंद। तो कौन से कुफारे मक्का अपने बुतों को अल्लाह कहा करते थे? कुफारे मक्का अपने बुतों को अल्लाह नहीं कहते, माफ कर, कहते कुफारे मक्का अल्लाह को अल्लाह ही समझते थे, अल्लाह को अल्लाह ही मानते थे, अल्लाह को, अल्लाह के घर को अल्लाह का घर ही कहते थे।
वो पत्थरों को अल्लाह नहीं कहते थे, और आज भी गैर मुसलमान पत्थरों को अल्लाह अपना भगवान नहीं कहते, वो कह देते हैं जोश में, लेकिन वो कहते हैं ये सिर्फ पूजा के लिए एक अलामत है बस, लेकिन उसके बावजूद भी वो काफिर थे। और आप इतना सारा शिर्क करने के बाद भी बड़े बड़े मोमिन बने हुए हैं, ये जरा सा भी आपने देख लिया तस्वीर मुसल्ले, वहीं आप सजदा करने वाले बन जाते हैं, वहीं अपने बाबा बाबी के चक्कर में पड़ जाते हैं, उसी को अपना दीन इस्लाम का ठेकेदार समझते हैं। जहालत की हदें हैं ये, जहालत ना करो, जहालत ना करो, खुदा से तुझको ना उम्मीदी बुतों से उम्मीदें। इकबाल ने कहा था, बुतों से तुझको उम्मीदें, खुदा से ना उम्मीदी, बुतों से तुझको उम्मीदें, खुदा से ना उम्मीदी, मुझे बता तो सही और काफिरी क्या है, मुझे बता तो सही और काफिरी क्या है। निफाक ना करो, मुनाफकत ना करो, ये मुनाफकत है कि तुम एक तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हो और दूसरी तरफ ला मौजूदा इल्लल्लाह कहकर हर चीज के अंदर खुदा मानते हो, हर चीज के अंदर रब तसव्वुर करते हो। तो इंसान तौहीद के जरिए नेक बनता है, उसकी सबसे पहला जीना, उसकी सबसे पहली सीढ़ी तौहीद है, अल्लाह की मार्फत है। नमाज नहीं है, रोजा नहीं है। आपका कितने बड़े से बड़ा कोई दोस्त गैर मुस्लिम है, ईसाई है, क्रिश्चियन है, मस्जिद में आके नमाज पढ़ रहा है, रोजा रख रहा है, सब कुछ कर रहा है, मुसलमान हो सकता है वो? बोलो, मुसलमान होने के लिए जरूरी है कि अजान देने वाला भले ना अजान दे सकता, रोजा भले ना रख सकता, हज करने की ताकत भले ना हो, ज़कात देने के पैसे भले ना हो, लेकिन कम अज कम इकरार बिल लिसान अशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, वो तस्दीक बिल जनान और दिल से उसको मानना, वह अमल बिल व इजहार बिल आमाल, आमाल के जरिए से उसका इजहार करना, ये तीनों जरूरी हैं। जब तक ये तीनों नहीं करेंगे तब तक आदमी मुसलमान कहलाने का हक रख सकता। कलिमा पढ़ना ये बहुत जरूरी है, अल्लाह की मारिफत, और यही वजह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मैं अर्ज ये कर रहा था, वो बाद में आता हूं वहां पर, मैं अर्ज ये कर रहा था कि अल्लाह ने भी सबसे पहला कुरान में जो हुक्म नाजिल फरमाया वो नमाज का नहीं, रोजे का नहीं, हज का नहीं, जकात का नहीं, अखलाक का नहीं, ईमान का नहीं, भलाने का नहीं, ठिकाने का नहीं, बल्कि सबसे पहला हुक्म क्या दिया, क्या कहा, अपने माबूद अपने रब की इबादत। या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, जिसने तुमको पैदा किया और तुम्हारे पूर्वजों को बड़ों को पैदा किया, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम बेहतरीन अच्छे इंसान बन सको। तौहीद ही सबसे, यहां एक बात तो ये पता चली कि तौहीद ये सबसे साधारण इंसान मर्द औरत को बनाने वाला सबसे बेहतरीन फार्मूला तौहीद है, नंबर एक। और नंबर दो, सबसे पहला हुक्म अल्लाह का कुरान करीम में क्या, बोलो जोर से बोलो, तौहीद है। क्यों नहीं बोलते आप लोग, क्या वजह, नहीं मालूम आप, होशो खैरत कहां है, कब सीखोगे, कब पता चलेगा। मैंने कहा नमाज रोजा हज ज़कात बाद में, अल्लाह का सबसे पहला हुक्म क्या है, तौहीद है। इसके बगैर ना नमाज है, ना रोजा है, ना हज है, ना ज़कात है। मैं करके तो हमने सबने जूते खाए आज तक, हमने जीन को छुपा छुपा के रखा है, अपनों से भी परायों से भी। ना तौहीद का दर्स हमको पता है, तौहीद किसको कहते हैं, और सबसे पहला इल्म क्या है, सबसे पहली चीज जरूरी क्या है, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो, रोजा रखो, रोजा रखो, हज करो, सब इसी में लगे हुए हैं, ढोली झंडी लेकर के जिधर जाओ, कहां जा रहे हो, तबलीग करने किस लिए, नमाज पढ़ाने के लिए। अब देखा जाए तो उसका ईमान ही दुरुस्त नहीं है, अब तेरा ईमान दुरुस्त नहीं है, तुझे पता नहीं अल्लाह कहां है, पूछू यहीं पर अल्लाह कहां है, अल्लाह हमारे दिलों में है, अल्लाह उनके घर घरों में बैठा हुआ है, नऊज़ बिल्लाह। हमें यही नहीं पता है हमारे मौलाना ने क्या बताया, किसी भी औरत से भी पूछो, जाके मदरसों में पूछो, तालिब इल्मों से। अब थोड़ा बहुत शऊर आया है जब मदीना में पढ़ पढ़ के उलमा आए, वरना हमने बड़े बड़े अहले हदीस के तुर्रे भी कहा करते, अल्लाह हर जगह, अल्लाह हर जगह हाजिर नाजिर है, ये तौहीद हमने बताई। उठो, बेदार हो, होश के दाखिल लो। तो सबसे पहली चीज एक बेहतरीन इंसान बनाने के लिए जरूरी है कि उसके दिलों के अंदर सबसे पहले तौहीद का नूर भरा जाए, उसकी रूह को तौहीद की गजा दी जाए, तौहीद का टेबलेट दिया जाए, उसकी गलाजत तौहीद, जो शिर्क की, कुफर की, निफाक की और दीगर आलाइश हैं, दुनियावी जो गंदगियां हैं, उसके सफाई के लिए सबसे पहले तौहीद का कोलोरेक्स डाला जाए।
तौहीद का आला डालो, तौहीद से उसके दिल को मुनव्वर मुसफ़ा मुजल्ला करो, शिर्क के उस कुत्ते को इस दिल के हाउस से बाहर निकालो और तौहीद के नूर को डालना बने। समझ बात आई? तब आदमी तकवा, यह है तकवा की सबसे पहली सीढ़ी। नंबर तीन, इससे इस आयत करीमा से यह भी पता चला कि दुनिया में सबसे अजीम तरीन शय ये बनाने वाला अगर मिल जाए ना मुझे, मैं उसे पहले शूट करूं मर्दूद। जिस खबीस ने ये बनाया है वो इतना बड़ा खन्नास रहा होगा। याद रखिए, जिस दम हम ये पहनते ना दिमाग की आधी खिड़कियां बंद हो जाती। आदत नहीं, माइक है माइक से, या तो स्टैंडर्ड माइक खरीदो, नाचने गाने वाले स्टैंडर्ड माइक लेके चलते हैं। आप लोग अभी वहीं बैठे हो, सिर्फ ईंटें मट्टियां खरीद खरीद के बिल्डिंगें बना रहे हो चंदा कर कर करके। एक अच्छा माइक भी तो ले आओ, अच्छी कुर्सियां भी तो ले आओ। जटल्ली पर कुर्सियां ला ला करके मौलवियों रखी हुई है तुमने, कब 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 बल कब आओगे तुम सही ढंग पे? क्या बताऊं मैं, क्या क्या दुरुस्त करें, क्या क्या सही करेंगे हम? हम पता नहीं कौन सी दुनिया में जी रहे हैं, कौन सी दुनिया में रह रहे हैं। दुनिया कहां गए, हम कह रहे जी दिन फैल जाए, बाबरी मस्जिद वापस हो जाए, हमारे फलानी हो, ऐसे नहीं हो वापस होती। ये दिन तुमने क्या समझा, फूलों के सेजों से गुजरता हुआ हम तक आया है? ये इस्लाम हमने ये समझा हुआ है कि जनाब अली क्या कहते हैं, गुलसितानों से, मरगजारों से और खुशबूदार हवाओं से गुजरता हुआ यह दिन आया। ये दिन हम तक उस वक्त पहुंचा है जब सैयदना उस्मान गनी ने अपनी गर्दनों को कटवाया, जब सैयदना अली ने अपने शहादत की कजाम पिए हैं, जब सहाबे कराम ने मैदान कारजार में कस्बे उहुद में अपने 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 अपनी गर्दनें कटाई हैं। जनाब अली कांटों के सेजों से गुजरता हुआ ये दिन आया। हमारी जेब की नथियां नहीं खुल रही अभी तक। सेठ साहब हैं, बहुत बड़े मालदार हैं, अपने घर को तो बेहतरीन खूबसूरत पर्दों से सजाया, मस्जिद को वीरान बनाया हुआ है, बेहतरीन कुर्सी तक नसीब नहीं, एक सोफा तक नहीं ला सकते। बैठो तो उसी में चिबट के बैठे रहो, ऐसा लगता है जैसे किसी कल्लाश और फकीर की कुटिया के अंदर बैठा हुआ आदमी। भले ना दिमाग खुले, ना जिस्म खुले, ना कुछ बोलना है, ना चलना है, और उसके ऊपर यह है कि जनाब अली ऐसा नहीं वैसा। खैर, अर्ज करने का मतलब यह है, बात कहां से कहां पहुंची। अजीजाने मुहतरम, जरूरत इस बात की है कि हम इस बात को समझें कि अल्लाह की मारिफत यह सबसे बुनियादी और पहली चीज है। इसी वजह से कि इंसान सबसे बेहतरीन मुत्तकी, सबसे बड़ा तकवा जिनाकारी छोड़ना नहीं है। लंबी लंबी दाढ़ियां, बड़ी छोटी दाढ़ियां रखना सबसे बड़ा तकवा की अलामत। सुनो, मैं एंटी चीज बता रहा हूं, उल्टी गंगा, मैं उल्टे गर्दान आपको बता रहा हूं। टोपी लगा लगा के खामखा मुसलमान बने फिरते हो, नई टोपी मिली तो उल्टे रुमाल बांध के मुसलमान बना रह जाए। इधर से जनाजे पे तो खास तौर से देखो, है पूछो ये पहन के ससुराल जाएगा? और अल्लाह के दरबार में पहुंचने ससुराल वहां पहुंच जाता है रुमाल बांध करके। और मस्जिदों के अंदर अब तो बाकायदे, कोरोना आया पता नहीं आज कल दिमाग सही हुए लोगों के कि नहीं सही हुए, जटंडियात लोगों के, वरना बाकायदे टोपियां रखी हुई हैं डब्बों में, इतने बड़े बड़े, उठाओ तो भुनगे और कीड़े उड़ जाते हैं। बगैर टोपी के नमाज ही नहीं होती, मस्जिदों में टोपियां लगा लगा रखे हुए है कि नहीं? आज भी तौलिया लटक रहे हैं वजू के बाद हाथ पोछवाने वाले कि नहीं, खत्म हुई अभी या खत्म हो गए? बोलो, आज भी है। पता नहीं ये कहां से अल्लाह का और फिर आएगा, तब ये सुधरेंगे, हैं? तब ये सुधरेंगे। टिश्यू पेपर टिश्यू पेपर इस्तेमाल करवाओगे, कहेंगे चंदा उसका भी लाओ, उसके भी चंदे होंगे। टिश्यू पेपर हमारे किस्मत में कहां है, टिश्यू पेपर नाचने गाने वालों की तकदीरों में, उनके लिए है टिश्यू पेपर। यहां कहां हम गरीबों के लिए टिश्यू पेपर है। ख्वाब ख्याल में रहिए आप, अल्लाह हमें हिदायत अता फरमाए। तो समझाओ जरा, तो मैं अर्ज ये कर रहा था अल्लाह का कहर नाज, कब तक किस किस चीज को हम आपके सामने वो बयान करें कि ये बनाया जिसने भी है, ये इसको कहां तक ऊपर करें कहां तक नीचे करें, बहरहाल जैसे भी ये चल रहा है जब तक है बर्दाश्त कर लेंगे। बात सुनो, आगे बढ़ते हैं। सबसे बड़ा तकवा चोरी करना नहीं, जिना करना नहीं, झूठ बोलना नहीं, कत्ल करना नहीं। आज तो इन्हीं लोगों को इसी चीज को हम तकवा समझते ना। अगर कोई जिनाकार या कोई चोर किसी के घर के दरवाजे से एक दफा दो दफा गुजर जाए तो फौरन निगाहें चढ़ जाती हैं, अरे भैया ये जी चक्कर मार रहा है, जरूर कोई ना कोई चक्कर है यहाँ पे, आज इसके घर में टकैती होने वाली होगी या चोरी होने वाली।
उसको कोई पानी तक नहीं पूछेगा, है कि नहीं। लेकिन एक कब्र का परस्तिश करने वाला मुशरिक, पुजारी, दरगाही, मजारी जो भी है, अगर वो गुजरता ही नहीं, बल्कि अब तो बाकायदे हम अपनी बेटियां भी ब्याहते हैं, बहनें भी शादियों में देते हैं, देते कि नहीं देते, रिश्ते और नाते करते हैं, हमारा रिश्तेदार है उसको अपनी बेटियां बहुएं देते हो, अल्लाह से डरो, वो तुम्हारी बहन बेटियों को, हमारी बहन बेटियों को भी ले जाके दरगाह के ऊपर छुपाता है, इसका जिम्मेदार कौन है। तो याद रखो, हमने तकवा की अलामत ये समझी, जिसकी पाक टोपी हो, जिसकी लंबी दाढ़ियां हो, जिसके नमाज के घट्टे हों, यही सबसे बड़ा तकवा है। लेकिन आज के इस लेक्चर से, दर्श से ये बात समझ के उठना कि सबसे बड़ा तकवा, सबसे बड़ा तकवा अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौहीद है। सबसे बड़ा तकवा अल्लाह के साथ शिर्क न करना, यह सबसे बड़ा तकवा है। बात समझ में आई कि नहीं, बोलो। सबसे बड़ा तकवा क्या है? अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक, यह सबसे बड़ा तकवा है। तो किसी की नमाज, किसी के लोटे, किसी के मुसल्ले, किसी की तस्बीह, किसी की चलत फिरत से कभी धोखा नहीं खाना। सबसे पहले क्या देखना है? ईमान, अकीदा कैसा उसका है। अकीदा ठोस होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए। कंप्रोमाइज अकीदे से कभी भी इस्लाम ने नहीं किया है, वरना कुफारे मक्का क्या कम थे? हसीन से हसीन बेटियां, कुफारे मक्का की लड़कियां नबी के कदमों में आने के लिए बेकरार, सरदारान कुरैश सरदारी देने के लिए तैयार, माल और दौलत के हीरे जवाहरात के जखाई नबी के कदमहाए मुबारक में आने के लिए बेकरार और बेचैन थे। पूरा मक्का आपको सरदार बनाने वाला, सिर्फ एक शर्त थी कि इस तौहीद की जो दावत है इससे बाज आ जाओ। तो नबी ने कहा कि लो वदा शम्स फी यदी, दाहिने हाथ में सूरज और बाएं हाथ में चांद ला के रख दें और कह दें कि हम तौहीद की दावत से बाज आ जाएं, तो हम इन्हें ठोकर मार देंगे, तौहीद के पैगाम देने से बाज, क्योंकि यही बुनियाद है। इसी में है अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। यही असल है अल्लाह की मारिफत, अल्लाह की पहचान, अल्लाह का इल्म। इसी वजह से नबी कायनात के ऊपर जो सबसे पहली वही अल्लाह की उतरी, वो रोजे की न थी, नमाज की न थी। अल्लाह के नबी को यह पैगाम नहीं दिया गया था कि मक्के के लोग बहुत जबरदस्त अचाल करते हैं, लड़ाई करते हैं, चोरी करते हैं, लड़कियों को जिंदा दफन करते हैं, जिना करते हैं, बदकारियां करते हैं, एक औरत 10-10 मर्दों से शादी करती है। जाओ ऐ मेरे नबी, हम तुम इन समाज और माशरे की इस्लाह के लिए हम तुमको रसूल बनाकर के भेज रहे हैं। नहीं, सबसे पहले वही अल्लाह ने जो प्लेटफॉर्म दिया वो क्या था? इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, रब की मारिफत हासिल करो, पढ़ो अपने उस रब से। कौन है तुम्हारा रब? कौन है तुम्हारा रब? तुम्हारा रब वह है जिसने तुमको पैदा किया, जिसने, उसका नाम पढ़ो, उसके नाम का शोहरा करो, उसके नाम को बुलंद करो, उसके नाम की तरफ लोग। इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, जो सारे इंसानों को खून के लोथड़े से पैदा करने वाला है, यह है अल्लाह। इसकी तरफ दावत देना, इस संसार के वासियों को हमें बताने की जिम्मेदारी नबी ने दी थी, हमें बताया था कि ऐ मेरी उम्मत के लोगों, बल्लिगु अंदी वलो आया, एक बात भी मेरी सुनना, मेरे उम्मत तक पहुंचाने की कोशिश करना। हमने अपने भाइयों तक नहीं पहुंचाई, उम्मत तक को तो क्या पहुंचाते। यह सबसे पहला इल्म था। हम नमाज, रोजे, हज, ज़कात के पहुंचाने में लग गए, हमने तौहीद का पैगाम लोगों तक नहीं पहुंचाया। आज भी हो, आज भी हो। और इकबाल ने कहा था, ये दौर अपने बराहीम की तलाश में है, ये दौर अपने बराहीम की तलाश में है, सनम कदा है जहां ला इलाहा इल्लल्लाह। आज भी बराहीम की जरूरत है, आज भी उसी पैगाम की जरूरत है, उसी दावत की जरूरत है। ये भटकती हुई आत्मा न जाने कहां कहां प्रतीक्षा कर रही है, प्राण डाल रही है, ढूंढ रही है, और किस किस चीज को मार कर काट कर जब आत्मा परेशान होती है, तो याद रखो, भूख, पेट का भूख कादल फकर यकफुर, इंसान को भूख लगती है तो कुफ्र करने पर भी मजबूर हो जाता है, और जब आत्मा को भूख लगती है इबादत करने की, तो तुम्हारी मस्जिदें वो नहीं देखेगी, वो तुम्हारे मनारे नहीं देखेगी, तुम्हारी दाहियां नहीं देखेगी, तुमने उन्हें कांटा बना दिया है।
तुमने उन फूलों को, तुम उन फूलों को कांटा बना दिया है, वो तुम्हें चुभेंगे, वो तुम्हें डसेंगे, वो तुम्हें काटेंगे, तुम्हें खाएंगे। क्यों? इसलिए कि तुम इसी लायक हो कि तुमको काटा जाए, पीटा जाए, मारा जाए, क्योंकि तुम्हारे अंदर से वो खूबी खत्म है, वो रूह मिटा दी गई, मिट गई। शैतान ने तुम्हारे, हमारे दिलों के ऊपर दुनियादारी की के पर्दे डाल दिए, हमने तौहीद की दावत देना बंद कर दी, हम सिर्फ नमाज, रोजे, हज, ज़कातों में लग गए और अल्लाह की मारिफत को भूल गए। अल्लाह की मारिफत, और किस में फंस गए? अल्लाह की मारिफत, ये मारिफत है, ये एक शरीयत है, एक तरीकत है, एक नज़ाकत है, और ये फलानियत है, हम इसकी तकसीम में लग गए। कौन लग गए? ये सूफी, सूफी कूफी खबीस, ये जो हमारे इस्लाम का बेड़ा जिन्होंने, सूफियों ने गर्क किया हुआ है, हमारे जैसे चोले पहनकर, हमारे जैसे जिस्म कपड़े पहनकर, ये यहूदो नसारा के ये जंट, ये जाहिल गब्बास, ये लाल पीली चादरें ओढ़ने वाले, ये तसव्वुफ के नाम पर जो है यहाँ दुनिया के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर लोगों को गुमराह करने वाले, सूफी संतों का देश है, गाने बजाने वालों का देश है, ये कव्वालियां, ये क्या क्या मैं बताऊं, सब कुछ तो पता ही है आपको इन सब चीजों में, ये बयान कर कर करके हमने शरीयत को भी बदनाम कर दिया। कि शरीयत क्या है? शरीयत अखरोट का ऊपर वाला हिस्सा है, तरीकत वो मग्ज है जो अखरोट के अंदर होता है, या बादाम के अंदर जो मग्ज है ना, वो तरीकत है, वो हमारे सूफियत के अंदर मौजूद है। शरीयत के जानने वाले तरीकत बोलो नहीं जानते। इस तरह से गपबाजियां करी इन मर्दूदों ने, इन शैतानों ने, इन खबीसों ने, अल्लाह इन्हें हिदायत दे या अल्लाह इन्हें नीस्तो नाबूद फरमाए, अल्लाह इन्हें हिदायत दे या अल्लाह इन्हें गारत फरमाए। ये सबसे बड़े अबालसा हैं, सबसे बड़े इबलीस हैं, ये सबसे बड़े शयातीन हैं जो सूफियत के नाम पर पूरी दुनिया के अंदर इल्हाद और बेदीनी और कुफ्र को फैला रहे हैं। इन्हें पता ही नहीं अल्लाह, ये कहते हैं कण कण में, छड़ छड़ में, गुल गली गुल गुल के हर हर पत्तों में अल्लाह ही अल्लाह है। ला मौजूदा इल्लल्लाह, कोई भी चीज मौजूद नहीं है सवाय अल्लाह के, यानी जो भी मौजूद है सब अल्लाह है, जो भी मौजूद है। इसीलिए शिबली से अपने घर के, उसके एक शिबली बहुत बड़ा सूफी था, मर गया। जब उसके दरवाजे पे दस्तक दी किसी ने, तो शिबली ने दरवाजा खोला, कहा कि शिबली साहब हैं? उसने कहा ये जुब्बा है, ये जुब्बा, ये इसी को जुब्बा कहते हैं। शिबली ही बाहर निकला, उसने ऐसे ही जुब्बा उठा के कहा, कहता है माफी जुब्बती इल्लल्लाह, इस जुब्बे के अंदर अल्लाह के सिवा और कौन है, तुम्हें दिखता नहीं है। ला मौजूदा इल्लल्लाह, कोई भी चीज मौजूद नहीं है सिवाय, माना बदल दिया। तुम कहते हो शहर का नाम योगी जी ने बदल दिया, इलाहाबाद का नाम बदल के प्रयागराज, हमने बहुत अच्छा किया। अरे योगी जी को तो किसी ने बताया नहीं, ये तो बड़ा प्यारा नाम था, आपने खामखा बदल दिया। गंगा भी आ रही है, जमुना भी आ रही है, सरस्वती भी आ रही है, बाकायदा इतना बड़ा कुंभ का मेला लगता है, इसीलिए उसका नाम इलाहाबाद रखा गया। इलाह के माने होते माबूद, इलाह के माने क्या होते हैं? कई माबूद, एक माबूद नहीं, कई। तो कई माबूद तो थे, कई माबूदों का शहर। जोगी जी को किसी ने बताया नहीं, बेचारा महंत आदमी, पढ़े लिखे होता तो पता होता उसे कुछ पता। इलाह का माने मौलवी साहब लोग, वो हमारे यहाँ जाते हैं, हर पार्टी में जाते हैं, टोपी उपी इसी तरह का जुब्बा उब्बा पहन के, भारत के एक बहुत बड़े सूफी साहब हैं, अयोध्या शरीफ भी गए थे, अयोध्या शरीफ भी गए। अयोध्या शरीफ कहने में क्या मुश्किल है भाई? क्या मुश्किल, आप लोग हंस क्यों रहे? हाँ, वो भी अयोध्या शरीफ भी गए थे, वो भी खड़े थे टोपी ओपी लगा के, माशाल्लाह ऐसे जुब्बा उब्बा पहने, नहीं ये दाढ़ी माशाल्लाह। आजकल बड़ा कुफ्र का फतवा चल रहा है आपस में, यारों ने ही खुद ही लगाया, हमने कहा उसको तो हम किसी सहेड़ी में नहीं पहुंचते समझते, इंसान की फेरिस्ती में नहीं जानते, तो उलाई दखल अनाम बलो मदल मुशरिक की, तो अल्लाह ने यह पहचान बताई वो जानवर है, बल्कि जानवरों से भी बदतर है, जानवरों से भी बदतर है। तो ये अर्ज करने को तो किसी ने बताया नहीं, नाम बदल दिया तो आप लोग बड़े बर्फ रोकता होगा, इलाहाबाद का नाम प्रयागराज, क्या मुश्किल आ गई भाई? माबूदों का शहर, किसका शहर, क्या बुरा? आप ही तो कहते थे इलाहाबाद माबूदों का शहर, तो आपके मन की बात तो जोगी जी ने कर दी ना, कहा प्रयागराज, दो बात ही खत्म, तो प्रयागराज को वो कौन सा इस्लामी नाम तुमने समझा है? नहीं समझ में बात आई,
तुमने तब्दील किए हैं दीन, तुमने इस्लाम का नाम हनफी रखा, तुमने इस्लाम का नाम शाफी मालिकी रखा, तुमने इस्लाम का नाम कादरी चिश्ती रखा, तुमने दीने मोहम्मदी का नाम दीने दीने शिबली और नोमानी और फलाने का फला, तुमने अल्लाह की इस दुनिया का नाम हिंदुस्तान के जर्रे जर्रे पर अल्लाह की हुक्मरानी, तुमने कहा यहां ख्वाजा का सिक्का चलता है, यहां ख्वाजा का सिक्का चलना है, तुम बदलो तो बहुत अच्छे हो, और तुम्हारा भाई बदले अगर नाम तो बहुत बुरा है, हैं? नीचे बोला ज्वीस्ट, ये क्या हिमाकत है, तुम कलमा पढ़ के बदलो तो तुम्हारे लिए जायज। एक औरत बगैर शादीशुदा बदकारी करे तो उसे आप तवायफ कहें, और एक निकाह वाली बदकारी करे तो वो फलाने की बीवी कहलाए, वो भी तवायफ है। तो ये भी बोलो, नाम बदलने से कुछ नहीं होता है, हकाइक बदलते हैं। समझ में आई? बहुत सारे अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान, तो बदलने की बात कर रहे हैं। मैंने अर्ज करने का मतलब यह है कि अपने आप को तब्दील करने की जरूरत है यारों। अल्लाह कहाँ है? पूछो भारत के मौलाना लोगों से, बहुत सारे अहले हदीसों को छोड़कर, अल्लाह कहाँ है? अल्लाह कण कण में है, दर दर सब में अल्लाह, माँ भी जुबती सबों ने खुदाई दावा की, और हवाला मेरे जिम्मे, और झूठ बोलने वाले पर अल्लाह की करोड़ों लानतें हैं। बोलो आमीन। लिखने वाले पर भी झूठा, उसके ऊपर भी करोड़ों लानत। यही मौलाना, यही शिबली साहब थे। एक मुरीद पहुंचा उनके दरबार में और कहा कि हुजूर मुरीद होना चाहता हूं। कहा मुरीद होना चाहते हो मुझसे? कहने लगे हाँ। कहा कलमा पढ़ो? कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उसने कहा नहीं, ऐसे मत पढ़ो। कहा फिर? कहा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पढ़ो। उठ के चला गया। उसने कहा कि ऐसे मर्दूद आदमी पर, ऐसे मर्दूद के हाथों पर मैं कलमा पढ़ के गुमराह हो जाऊं? ये खुद ही रसूल बना बैठा हुआ है, मैं मुरीद ही नहीं होता। उठ के चला गया। कहा जा, मैं तुझे मुरीद भी नहीं करता। वो चला गया। एक दूसरा पट्टा आया। उसने कहा हुजूर मैं आपका मुरीद होना चाहता हूँ। कहा कलमा पढ़? कहा पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। उसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। कहा ऐसे नहीं, ऐसे पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली। बोलो पढ़ो रसूलुल्लाह। तो वो हंसने लगा, वो मुरीद जो होने आया था वो हंसने लगा। कहा कि आए तू क्यों हंस रहा है, इस बात पे क्यों हंस रहा है? कहा हुजूर मैं तो कुछ और सोच के आया था, अभी आप रिसालत ही के दरवाजे पे बैठे हुए हैं, मैं तो उलूहियत के दरवाजे पर देखना चाह रहा था। कहा हाँ तू मुरीद हो सकता है। और एक बात और कह दूं? बोलो है बर्दाश्त करने की हिम्मत है? मुझे पता है कि सरे मक्तल मुझे ही जाना है, आप तो छोड़ के चले आओगे, बलि का बकरा तो मेराज रब्बानी ही को बनना है, आप कहाँ पूछते हो उसके बाद। है हमारे भारत के लोगों ने किताब लिखी है, उसी के अंदर मौजूद है, और हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ने भी इसी तरह का कलमा पढ़ाया है। कहो ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती औज़ु बिल्लाह। कहने वालों ने कहा रसूलुल्लाह, पढ़ाया, कहा तू मुरीद हो सकता है। ये वाकयात मौजूद हैं, और इसका लिखने वाला अहरू गैरू नत्थू खैरू नहीं। अगर आप किताब उठाएं फवायदुल फवाद फारसी ज़ुबान के अंदर, और इसका तर्जमा उर्दू ज़ुबान के अंदर प्रोफेसर निज़ामी ने किया, और इस किताब, ये किताब किसकी है? ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया की किताब है, जिनके नाम से निज़ामुद्दीन एक्सप्रेस भी है और महल्ला भी है निज़ामुद्दीन, जहाँ यारों का दरबार भी लगता है। दोनों दरबार वहीं हैं, दोनों दरबार शैतान के
वही लगते हैं। अल्लाह हमें दोनों दरबारों से महफूज रखे, आजू बाजू में बहरहाल। तो यह है अल्लाह की हमारे यहाँ हकीकत, जिस अल्लाह को देखकर, जिस अल्लाह की हकीकत को, जिस अल्लाह ने कुरान में अपनी हकीकतों को बयान किया, रसूल ने अपनी हकीकत, अल्लाह की हकीकत बयान किया। आज हमारे भारत के अंदर अल्लाह का तारुफ यह है, अल्लाह की मारिफत यह है कि यहाँ ख्वाजा का सिक्का चलता है, यहाँ ख्वाजा का सिक्का चलता है। यह ख्वाजा का हिंदुस्तान है। किसका हिंदुस्तान है? यह ख्वाजा का हिंदुस्तान है। सोचो आप, अल्लाह का, अल्लाह की दुनिया, अल्लाह की कायनात कहाँ चली गई? पूछो कोई इनसे क्या हो रहा है, लेकिन क्या जवाब आएगा इन खोखले बुतों के पुजारियों से? कुछ कोई जवाब आने वाला नहीं है। अजीजा ने मोहतरम, तो सबसे पहली चीज़ यह है अल्लाह की मारिफत, और यही चीज़ कब्र में पूछी जाएगी, दुनिया में भी। मन रब्बुक, सबसे पहले क्या पूछा जाएगा? कितनी नमाजें पढ़ी, कितने हज किए, कितने सदका खैरात जो रोजे रखे, पूछा जाएगा कब्र में? जब आपको हमको सुला कर आएंगे तो फरिश्ते सबसे पहला सवाल आके क्या करेंगे? मन रब्बुक, रब की मारिफत बता, क्या उन्हें कौन है तेरा रब, कौन है? इसलिए यह इल्म बहुत जरूरी है कि अल्लाह की मारिफत हासिल करें, अल्लाह का इल्म, अल्लाह की तो। और यही वजह है कि पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ने इस दुनिया में रिसालत और नबुवत का ताज दिया तो क्या कहा? जाओ और दुनिया के अंदर सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत दो। चोरी से ना रोको, जिनाकारी, बदकारी, दीगर बुराइयों की अभी कोई मिटाने की जरूरत नहीं। सबसे पहले उनके दिलों को तौहीद के पानी से साफ सुथरा करके मुनव्वर और मुजल्ला करो। बात समझ में आई कि नहीं आई? हकीकत है यह कि नहीं है? और अल्लाह के नबी ने 13 बरस तक, कितने 13 बरस तक सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह, और क्या क्या जुल्म और ज्यादतियां हुई आप सबको पता है। 10 साल के अंदर जब मदीना हिजरत करके गए तो अल्लाह के नबी के पूरा दीन 10 बरस में पूरा हुआ, लेकिन तौहीद का पैगाम कितने साल तक चलता रहा? 13 साल प्लस 10 और मिला लो जहां भी गए। और अल्लाह के नबी ने अपने सहाबा को तौहीद की मारिफत कैसे पहुंचाई, अल्लाह की मारिफत कैसे करवाई? हजरत मुआज इब्ने जबल अल्लाह के पीछे, अल्लाह के नबी के पीछे गदहिया पे बैठे हुए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं या मुआज, कहते हैं लब्बैक व सादिक या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल हाजिर हैं, फरमाइए। कहा या मुआज, कहा अल्लाह के रसूल हाजिर हैं, फरमाइए। कहा या मुआज, कहा अल्लाह के नबी हाजिर हैं, फरमाइए। कहने लगे अतदरी मा हक़ुल्लाह अला अल-इबाद व मा हक़ुल-इबाद अला अल्लाह, तुम्हें पता है कि अल्लाह का हक बंदों पर क्या है और बंदों का हक अल्लाह पर क्या है? कारा अल्लाह व रसूलहु आलम, कहने अल्लाह उसके रसूल ज्यादा जानते हैं, ए अल्लाह के नबी हमें नहीं मालूम है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह का हक अल्लाह के बंदों पर यह है कि अल्लाह के साथ वो किसी को शरीक और साझीदार ना बनाए। ये मारिफत इलाही थी जो अल्लाह के नबी अपने सहाबी के दिलों में डाल रहे थे, 3-3 दफा आवाज दे देकर या मुआज या मुआज या मुआज, ताकि दिल के अंदर अल्लाह की मारिफत बैठ जाए। और उसके बाद फरमाया कि यह है, और कहा और बंदों का हक अल्लाह पर क्या है? कहा बंदों का हक अल्लाह पर यह है कि जब वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहरा कर ना आए तो अल्लाह उनके गुनाहों को माफ करके उन्हें जन्नत में जगह अता फरमा। बातें बहुत हैं, बातें बहुत हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि मैंने अपने मौजू की वजाहत कर दी है। अल्लाह की मारिफत क्या है? अल्लाह की मारिफत पहली है, जरूरी है, और इसकी दावत और इसका पैगाम लोगों तक पहुंचाना यह हमारी और आपकी जिम्मेदारी है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है कि अल्लाह हमें और आपको कहने और सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारे दिलों के अंदर, भारत के तमाम वासियों के अंदर, वो मुस्लिम हों नॉन मुस्लिम हों, अल्लाह सब के दिलों में अपनी मारिफत और अपनी पहचान अल्लाह तआला का पैदा फरमाए, और अल्लाह सब तक हमारे इस पैगाम को पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए, और हम मुसलमानों के दिलों को जोड़ने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे घरों की, हमारे मस्जिदों की हिफाजत फरमाए, हमारे भाई बहन बेटियों की हिफाजत फरमाए, बच्चों की हिफाजत फरमाए, और दीन इस्लाम की हिफाजत फरमाए, और अल्लाह ताला हम सबको आपस में मिलजुल कर रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहाबी अजमईन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
सवाल व जवाब की नशिस्त होगी। मेरा ख्याल है 15 मिनट बहुत हैं, अगर आप इजाज़त देंगे तो देंगे सवालों की, कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल हो मौजू से मुतालिक या मौजू से गैर मुतालिक भी, औरतों में भी और मर्दों में भी, इंशाअल्लाह तबारक ताला उनके जवाब दे करके ही यहाँ से रुख्सत होंगे इंशाअल्लाह तबारक ताला। जी आइए। जज़ाकअल्लाह हसन अलजज़ा। किसी भाई को कोई सवाल करना हो तो सवाल कर सकते हैं, मौजू से मुतालिक हो या गैर मौजू से मुतालिक हो। अगर नहीं है तो फिर मजलिस के बर्खास्त का ऐलान करते हैं। कोई है तो माइक में सवाल कर सकते हैं। एक माइक भी खरीद के रखो, मस्जिद के लोगों कहाँ गए नदीम साहब, एक माइक भी कम से कम रखो, दुनिया कहाँ से कहाँ चली गई, अब आप एक माइक के लेवल लौटकार हुआ है। बोलिए बोलिए सवाल। इंजीनियर मोहम्मद अली जानना चाहते हैं। लाइए भाई से देखें, भाई ने किसी का नाम लिया है और ऐसे नजीस और नापाक आदमी का नाम तो लेना भी गुनाह है। जाए कि उसका जिक्र हम अपनी मजलिस में करें, चाहे चपट आदमी, और आजकल लोग उसको पीछे पड़े हुए हैं, पाकिस्तानी है वो खुद भी अपने ही समाज, अपने ही समुदाय के अंदर, पाकिस्तान के अंदर ही उसके ऊपर न जाने कितने कुफ्र के फतवे लगे हैं। भाई ऐसे मुनाफिक हर दौर में मौजूद रहे हैं, और वो भी पक्का दर्जे का मुनाफिक है, खबीस हो और पक्के दर्जे का तकियाबाद हो या राबदी है, अल्लाह ताला उसके शर से उम्मत को महफूज रखे। उसके नाम ही से मिर्ज़ा, उसके नाम ही से वासे। तो अब मैं अपने नौजवानों से दरख्वास्त करूँगा कि ऐसे खबीसों से दूर रहें, और इल्म ना हो तो न सुने ऐसे लोगों को, इसलिए कि ये शुबू व शुबहात पैदा करके आपके ईमान को ज़ाहिर करने में शैतान का साथ देते हैं। दूर रहिए। जी जी और कोई सवाल? शायद सवाल ये कि अभी ज्ञान वापसी में जो मैटर हुआ है, पूजा होने लगी है, तो अभी हम उसे नौजवान क्या करें? मोहतरम ने सवाल किया है, ज्ञान वापसी के अंदर अभी जो पूजा पाठ शुरू है या बाबरी मस्जिद जो टूटी गई, उस हम नौजवान क्या करें? हम नौजवानों की जिम्मेदारी है कि हम पहले अल्लाह तबारक तआला का इल्म हासिल करके उन तक अल्लाह के पैगाम को पहुंचाएं, उन तक उनके भाषा को सीखें, उनके ज़ुबानों को जानें। जो ज़ुबान यार मन तुर्की व मन तुर्की नबीदानम, हमको बोलना आता उनकी भाषा नहीं आती, जिनको उनकी भाषा आती उन्हें बोलना नहीं आता। इसलिए मैं दरख्वास्त करूँगा अरबाब अहल हदीस से, जमात अहल हदीस के मालदारों से, सेठों से, अल्लाह ने जिन्हें दौलत से नवाजा है, कि अपनी दौलत को इसी तरह से दफन करके मर जाओगे, कब्र में चले जाओगे और आपकी औलाद बांट कूट करके खा लेगी। अल्लाह के इस दीन को गालिब करने के लिए ज़रूरी है कि आप ऐसे एकेडमी तैयार करें जहां 8-8, 10-10, 15-15 बच्चे इस भारत की ज़ुबान को सीखें, मराठी सीखें, गुजराती सीखें, संस्कृत सीखें, हिंदी सीखें, बेहतरीन स्पीकर्स बनें। मदारिस के अंदर उलमा से दरख्वास्त है कि मदारिस के अंदर बाकायदे इन ज़ुबानों को नाफिज़ किया जाए, इन ज़ुबानों को पढ़ाया जाए,
उसके अंदर बाइबल भी पढ़ाई जाए, तो रामायण भी पढ़ाई जाए, गीता भी पढ़ाई जाए, ऋग्वेद भी पढ़ाई जाए, जितने भी उनके धार्मिक किताबें हैं, बाकायदे मौलवियों को, उलमा को उसको बनाया सिखाया जाए और सिखा करके उनकी भाषा में अल्लाह के दीन को पहुँचाया जाए, तो हम निजात पा सकते हैं। वरना आज एक ज्ञान पापी नहीं, ऐसी तमाम मस्जिदों के अंदर बुत बिठाए जाएंगे और हम हक्का बक्का खड़े होकर देखते रहेंगे, कुछ नहीं कर सकते। तो इसका मुकाबला करने के लिए ज़रूरी है कि हम, हमारे पास ऐसे भाषा जानने वाले, उन साधु संतों, उन हुकूमतों तक पहुंचने वाले जो लोग हैं, उनका, उनके वफूद जाएं और उन तक पहुँच के उनकी भाषा में बहस करें, मुनाजरा करें कि तुम्हारा ये माबूद यहाँ कैसे आ गया ये बताओ, हमें तारीखी हकायक, हमारे दरमियान वक्त उखला पैदा हों, लायर्स पैदा हों, इन चीज़, ये तमाम सब चीज़ें कानून दाँ पैदा हों, तब जा करके हम आगे बढ़ सकते हैं। सिर्फ बैठ करके सिर्फ रुपए नोट गिन गिन के बैंकों में तिजोरियों में रखने से काम नहीं बनता है, हमें अल्लाह की राह में खर्च करना पड़ेगा और इसके लिए तैयार करना पड़ेगा। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। ये नौजवानों के काम हैं, नौजवानों का काम रोड पर निकल करके एहतजाज करना, लड़ाई भिड़ाई, जहाँ मार वहाँ तोड़, अगर वो नाच गंदा करते हैं, अगर वो रोडों के ऊपर झंडी बंडी लगाते हैं, अगर डीजे पीजे तुम्हारी मस्जिदों के सामने से लेके चलते हैं, ये कोई नई बात थोड़ी है, ये तो ज़माने से चला आ रहा है, ये कौन सी नई बात है? तुमको उनसे लड़ने फिरने की क्या ज़रूरत है? ये रोड, ये सड़क किसी के बाप की नहीं है, ये सिर्फ मुसलमानों की नहीं है। आज हमारी मस्जिदों के सामने के या झंडे बंडे या शेख अब्दुल कादिर यानी के कव्वालियाँ गाने वाले या ईद मिलादुल नबी के डीजे बजाने वाले नहीं चलते हैं, बिल्कुल चलते हैं, गाते बजाते चलते हैं, कौन रोकता है उनको? तो आज वो भी इसी तरह से कर रहे हैं, तो हमको क्यों तकलीफ हो रही? उनका धर्म है, वो शराब पीते हैं, उनका धर्म है, उनका मुकद्दर है, वो गाय का गोबर खाएं, हमारे बाप को क्या तकलीफ है? वो मूत पिए, हमारे बाप को क्या तकलीफ है? क्यों आप चिढ़ते हो? क्यों आप उनको, उनके साथ वो आपत्ति काम करते हो? उनको जाने दो, उनको पी रहे हैं, उनको उसको, बल्कि हम मुजरिम हैं क्योंकि हमने उन्हें अल्लाह की पहचान नहीं करवाई, हमने उन्हें अल्लाह की शनाख्त नहीं दी, हमने उनको अल्लाह की मार्फत नहीं दी, इस वजह से वो आज हमारे सरों के ऊपर बजाते हुए जा रहे हैं। तो आज इसकी ज़रूरत है कि हम बेचारों को दीन बताएं, इस्लाम बताएं, अल्लाह की मार्फत करवाएं, ये इसकी ज़रूरत है। और भाई कोई सवाल? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारी बहनें भाई जिसे हम 20 साल परवरिश करते हैं, परवरिश करने के बाद आलिमा बनाते हैं, और अलहमदिल्ला ऐसे ही रिश्ता हो गए कि जो तौहीद वाला के लिए, और तौहीद न मिलने की वजह से हमारी बिरादरी में न मिलने की वजह से वो दूसरे बिरादरी में चले जाते हैं, इसकी सूरत में क्या है मुजाहिद? ये सवाल भाई ने बहुत अच्छा किया, ये बिरादरी के, हमारी बिरादरी में आलिमा फाजिला हो गई बिरादरी, और बिरादरी में हमें कोई मुआहिद आदमी नहीं मिला, तो गैर बिरादरी में हैं तो क्या वहाँ शादी कर सकते कि नहीं कर सकते? अल्लाह के बंदे, बिरादरी हमारी एक है और वो है कि हम कुल्लुकुम मिन आदम व आदम मिन तुराब, आदम अलैहिस्सलाम की औलाद। अगर कोई गैर बिरादरी की बात करता है तो आदम के अलावा कोई गैर बाप लेके आवे, फिर वो बिरादरी की बात करें। बोलो, कोई कहे मैं आदम का बेटा नहीं हूँ, कोई कह सकता है? नहीं। आदम किस बिरादरी के? आदम हमारे भी बाप हैं, आपके भी बाप हैं, यूँ तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो कि बताओ कि मुसलमान भी हो। हमारी बिरादरी एक है कि हम कुरान और सुन्नत के मानने वाले ही, हमारी बिरादरी यही हमारी पहचान है। और हराम ये बिरादरी बाप गैर मुस्लिमों में आ गया, उन्होंने तबका की तौर पर तकसीम करके अपना उल्लू सीधा करने के लिए बिरादरी बनाई है। मुसलमान इस बिरादरी से पाक होना चाहिए, हम सबको इस बिरादरी से पाक होकर के आगे बढ़ना है। जिस भी बिरादरी में, जिस भी कबाइल में जो भी मुआहिद मिलता है, उसे अपनी बहन बेटियां ब्याह दो या वहाँ की बहन बेटियों से ब्याह कर लो, इसी के अंदर अमन है। अगर वो अकीदा सही है, अखलाक वाली, दीन वाली, बिरादरी बिरादरी कुछ भी नहीं, ये तमाम सब देख करके आपस में शादियाँ ब्याह करो, वरना हराम है और ये जुल्म है। सवाल अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। खवातीन से सवाल है, क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आका कह सकते हैं? खवातीन सवाल कर रही हैं, आका कह सकते हैं? आका, आका के माने होते हैं आका सरदार को कहते हैं, तो ऐसी सूरत में कोई हर्ज नहीं, आका कहने में कोई कबाहत नहीं, आका माने अल्लाह नहीं होता, इसलिए आका कहने में कोई कबाहत नहीं है। मालिक
आका सरदार हाँ हुजूर ऐसा कहने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन ये जो शेर आपको गाड़ियों पर या ऑटो के पीछे या दुकानों पर ये सब कुछ तुम्हारा कर या होटलों में, हमने कुर्ला में एक होटल में देखा, एक होटल में गए खाने क्या करें बैठ गए और उस पर लिखा हुआ है ये सब तुम्हारा कर्म है आका जो बात अब तक बनी हुई, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कर्म से ये बात बनी हुई। अब ऐसे ऐसे मनहूस है अल्लाह ताला इन्हें हिदायत दे, ऐसे ऐसे शिर्क या अकीदे रखे हुए तो क्या करें, ये अल्लाह के अल्लाह का करम है या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करम, कौन बताए इन चाहिलों को इन खबीजों को, इन शिकम परवर मुल्लाओं ने मारा बेड़ा करक करके रखा उम्मत का, हर जगह से बर्बादियां हर जगह बदबू फैला रखी है इन वायरस इन वायरस लोगों ने, क्या कह सकते हैं जी जी। और जैसे कि आजकल नौजवानों का एक बड़ा तबका डॉक्टर इसरार अहमद को सुनता है और अक्सर लोग गुमराह हो जाते हैं, इस मौजू पर थोड़ी मजाक करते हैं डॉक्टर इसरार के बारे में तकलीफ सुन, आप खामखा आप लोग जो है ना नाम ले ले करके उनके नामों की और तशरीह कर, जिनको नहीं पता है उन्हें भी पता हो जाता है भैया ये शैतान कौन है, ये इंसान कौन है, ये कौन है, चलो मारो। आजकल तो शैतान बैठे हुए हैं क्लिप के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर, उसके ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, तो ये देखें मैं बताऊँ आपको कोई भी हो डॉक्टर असरार साहब के यहाँ बड़ी गुमराहियाँ हैं और बहुत सारी बदअकीदगियाँ मौजूद हैं, इसलिए ज़रूरी है कि वो लोग सुन सकते हैं जो लोग उन बदअकीदगियों को जानते हैं उनका पोस्टमार्टम करने के लिए, लेकिन आम तौर पर आदमी को उनकी तकरीरों से और उन तमाम से बयान से बचना चाहिए क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है कि वो हकीकत क्या है, इसलिए उनसे दूर रहना चाहिए। जी जी सही ठीक है ठीक सवाल जज़ाकल्लाह खैर जज़ाकल्लाह खैर। सवालों का सिलसिला शुरू हुआ, अब इसी के साथ इस दुआ के साथ आज के इस इजलास के इख्तिताम का मैं ऐलान करता हूँ। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही का नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अब अज़ान होगी और अज़ान के बाद नमाज होगी।